ए, क्या कर रहा है तू? अरे भाई KTM 250 है, ये इतनी महंगी गाड़ी है, इसका आवाज इतना बकवास है। ओह मेरे भाई, साइलेंसर खोल के देख, कान फट जाएंगे तेरे। क्या बात कर रहा है, सच में? और क्या, खोल के देखना है तुझे? चलो खोल के देखते हैं।